जबलपुर मदन महल से। क्या हाँ प्रॉब्लम है आपको, क्या हुआ? पर मैं एक दिन ना मॉर्निंग में उठी और पता नहीं अचानक से मुझे यहाँ पर पेन आने लगा। और बेसिकली वो यहाँ से ना पीछे तक जा रहा है, मतलब एक दो दिन से जब भी मैं उठ रही हूँ तो मेरे को बैक में भी पेन आ रहा है और पूरी बॉडी में स्टिफनेस टाइप की लग रही है, तो अभी से दो हुआ है तीन दिन मुझे। पहले सोते उठे हो आप, तब से ये प्रॉब्लम। कहाँ का एड्रेस कैसे मिला आपको, ऑनलाइन देखा या फिर हाँ, किसी मैंने से? ऑनलाइन देखा था। ऑनलाइन देखा था मैंने आपकी वीडियोस, तो फिर मैंने सोचा कि एक बार मैं जाके कंसल्ट करती हूँ क्योंकि दर्द मुझे बहुत ज़्यादा हो रहा है। हाँ जी। चलिए ठीक है, अभी अपन देखते हैं। पहले चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम है, किस मसल में प्रॉब्लम है, उसके जी। बाद फिर अपन उसको ट्रीटमेंट करेंगे। ओके। तो मेरे को हाँ। यहाँ बहुत दर्द है। इस जगह पे हाँ जी। सिर ऊपर उठाएंगे। ऊपर उठाने में रिस्ट्रिक्शन लग रहा है, यहाँ पे लग रहा है आपको पेन फील हो रहा है? हाँ, यस। साइड में यहाँ कोई पेन नहीं है। अभी दर्द है ऐसे घुमाने पे, साइड घुमाने पे दर्द? हाँ। कहाँ दर्द आ रहा है बताएं आप मुझे छू के। ठीक, रिलैक्स। यहाँ है दर्द? हाँ। ये हाँ। इसी जगह पे, इसी पॉइंट पे? हाँ। ठीक, करो ठंडी। अभी आ रहा है दर्द? हाँ। ठीक है, इस पे लेट जाइए आप उल्टा। हैंड को रिलैक्स करेंगे, बिल्कुल ढीला छोड़ देंगे, आपको कुछ नहीं करना है ना। गहरी सांस अंदर लेंगे, बाहर छोड़ेंगे, रिलैक्स। ढीला, रिलैक्स। सिर साइड घुमाइए ऐसे। गहरी सांस लेना है, बाहर छोड़ना है, रुकिए, रिलैक्स। फिर से सांस अंदर, बाहर, ब्रीथ आउट, रिलैक्स। एक बार फिर, रिलैक्स, रिलैक्स। आपको कुछ नहीं करना, आप लेटे रहिए ना, पैर नहीं उठाइए, आप लेटे रहिए बस। रिलैक्स। सिर उस साइड घुमाइए आप, ढीला रखेंगे शरीर को। रिलैक्स, वेरी गुड। सीधा लेट जाइए, सीधा रखेंगे, गर्दन को बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे ना, आपको कुछ भी मूवमेंट नहीं करना, ठीक है। ढीला, रिलैक्स। थोड़ा ऊपर आइए, थोड़ा सा ऊपर आ जाइए। दर्द आया? हल्का। नीचे करिए, हाथ सीधे, रिलैक्स। आह। बस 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 बस। रिलैक्स, वेरी गुड। ढीला रखो आप, बिल्कुल ढीला छोड़ दो, ऐसे घूमना है थोड़ा सा, बस। ढीला, छोड़ना, घुटने को ढीला रखना, हाँ। रिलैक्स। ढीला, वाओ। रिलैक्स।
ये पैर ऐसे रखना है, नीचे करिए घुटने से, इसमें थोड़ा पेन आ सकता है, ज़्यादा नहीं है। रिलैक्स। कुछ जगहों पर ऐसे थोड़ा नीचे, रिलैक्स। आपको सीधा रखना है, बिल्कुल स्ट्रेट है ना। से ऊपर इसको यहाँ पकड़ना है आपको, इसको यहाँ पकड़ना है, सीधा रखना है शरीर को। गहरी सांस लेना है, नीचे वाला पैर सीधा रखिए, बाहर छोड़िए सांस, रुकना है थोड़ी देर, रिलैक्स। एक बार और करेंगे, नीचे वाला पैर सीधा, गहरी सांस अंदर बाहर, टाइट नहीं करिए, ढीला। ये वाला कंधा इस साइड एज कितनी है आपकी? गहरी सांस लेंगे, बाहर छोड़ेंगे, रिलैक्स। गहरी सांस लेंगे, बाहर छोड़ेंगे, रिलैक्स। फिर से सांस अंदर बाहर, रिलैक्स। ब्रीद इन, आउट, रिलैक्स, ढीला। उठ के बैठ जाइए। ढीला रखना आपको, बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए। पहले ढीला, रिलैक्स। बस बस बस। मैंने कभी नहीं किया ना ऐसे, ये सब आज भी लाइफ में पहली बार ही हो रहा है। जिम में बोला है बार-बार बट नहीं किया। रिलैक्स। जिम के जो हमारे एथलीट्स हैं वो करवाते हैं कुछ। हाँ मेरे पास तो आते हैं काफ़ी पेशेंट जिम वाले। दोनों घुटनों को मोड़ लीजिए, इनको ढीला रखना है, रिलैक्स, रिलैक्स। बताइए अब कैसा लग रहा है आपको? बिल्कुल बढ़िया लग रहा है, बहुत रिलैक्स। हाँ पहले से बिल्कुल बेटर लग रहा है? बहुत बेटर लग रहा है। ठीक है। हाँ जी। अभी मूवमेंट करके देखिए आप सारे अपने नेक के मूवमेंट। अभी पेन है किसी टाइप का? इस जगह पे आपको दबाने पे दर्द आ रहा था, अभी दर्द है क्या? अब नहीं है। नहीं है? नहीं है, ठीक है, ओके। बिल्कुल नहीं है।